पुष्पा जी, वैसे लंच का खाई थी आप आज लंच में? कटहल की सब्जी। एक मिनट। जय मैडम। जीते, पुष्पा जी कहाँ है? सब ठीक तो है ना? क्या हुआ? अम्मा, फिर से हमारे टिफिन का अदला बदली हो गया है। उनका कटहल हमारे पास आ गया है और उनके शुद्ध शाकाहारी टिफिन में हमारा चिकन चला गया है। कहीं वो चिकन को कटहल समझ के खाना ले। हम बात करते हैं। पुष्पा जी, आप नॉनवेज नहीं खाती है ना? नहीं नहीं, हम नॉनवेज खाना तो दूर देख भी नहीं सकते, और कभी गलती से देख भी लिया ना तो फिर हमें लगेगा वो मरे हुए जानवर की आत्मा हमारे सामने खड़ी है। नहीं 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 नहीं, 100% शुद्ध शाकाहारी हैं हम। नहीं पुष्पा जी, आप 100% शुद्ध शाकाहारी थी, और अभी आप जो निपटाई है ना वो मुर्गी था।